औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवा समीउल अलीम हुवल गफ़ूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्कर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से खुशामदीद। अदरक के राज, सीक्रेट्स एंड मिथ्स ऑफ जिंजर। अदरक के अल्लाह पाक ने इतने फ़ायदे और फ़वाइद रखे हैं, यकीन करें कि जालियूस की किताबों में मैंने पढ़ा है कि वो लिखता है कि लोग अगर अदरक के राज जान लें तो सोनार की दुकान में बिके। हमने बचपन से अपने बुज़ुर्गों के हाथ से ये बात सुनी थी, जो आज मैंने आपको उम्मे बीहा के सेगमेंट से दरबार गाज़ी से हदिया की है, कि हमारे बुज़ुर्ग ये फरमाया करते थे, लोग अगर अदरक के बेनिफिट्स जान लें तो इसको सोनार की दुकान पे मिलना चाहिए। ये इतनी ज़्यादा आब हयात अल्लाह के तहाइफ में से इस दुनिया के लिए एक तोहफ़ा है। फ़र्क ये होना चाहिए कि ये ऑर्गेनिक होना ज़रूरी है, ये देसी होना ज़रूरी है, इसका प्योर होना बहुत अहम है। अगर माज़रत के साथ वो चाइना की है या ओवर ग्रोथ है या इसकी एक्सट्रैक्शन या इसकी जो हार्वेस्टिंग है वो प्योर तरीके से नहीं की गई है, तो डेफिनेटली इसके इंग्रेडिएंट्स वो अपना रेप्लिकेट असर नहीं कर सकेंगे जो कि प्योर अदरक के होने चाहिए। प्योर अदरक के आप पीस के भी, आप रॉ फॉर्म में भी इसको दोनों तरीकों से इस्तेमाल कर सकते हैं। अदरक की चाय पीने वालों का गला ख़राब नहीं होता। अदरक की चाय बनाने का बहुत आसान तरीका है। मैंने एक साहब को बताया था, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, उन्होंने छोटी सी दुकान खोली थी, अब माशाल्लाह बहुत अच्छा कारोबार है उनका, पंजाब में होते हैं वो। बहुत आसान तरीका है, आप जब 4 कप पानी चाय का उबाल रहे हो तो उसमें 1 चम्मच ताज़ा अदरक उसी वक्त काट कर श्रेड करके उबलते पानी में डाल दें। बस उसको उतार लें, आप उसमें पत्ती डालें या उसमें आप जब आप दूध ऐड करें तो उसको उतार कर उसको छान लें। ये फ्लेवर अदरक का चाय में आ जाएगा और फिर आप इसे जब इस्तेमाल करेंगे तो खुसूसन वो लोग जिनका काम बोलने का है, जो माशाल्लाह लॉयर्स हैं, जो डॉक्टर्स हैं, जो स्पोक्स पर्सन हैं, जो टीचर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, या जिनका काम सिर्फ बोलने का है, उनके लिए बहुत बेनिफिशियल है। वो अपने घर की अगर आदत बना लें तो चाय वो सारी उम्र ना सिर्फ इंजॉय कर सकते हैं बल्कि चाय को अपनी रेमेडी में कन्वर्ट कर सकते हैं। अदरक को अगर आप साबित फॉर्म में चबा कर खाना खाना शुरू करें, और अल्लाह ना करे अस्तगफिरुल्लाह हाशालिल्लाह, अगर खाने में कोई इंग्रेडिएंट्स या बाय इंग्रेडिएंट्स रॉ नहीं है, ताज़ा नहीं है और वो रॉटन है, यानी कि वो बोसीदा हैं, वो मेलनरिश्ड हैं, उनके अंदर कोई वायरस है, उसके अंदर कोई जहर है, क्योंकि आपने अदरक चबा ली है तो वो खाना अगर जहर आलूदा हुआ तो आपको नुकसान नहीं करेगा। अदरक खाने के शुरू और आखिर में चबाने से दरमियान में खाया हुआ खाना जल्दी हजम हो जाता है। याद रखिए, वो लोग जिनके मुंह से बहुत बू आती है, वो लोग जो कि बार बार ब्रश करने की बावजूद भी ये कंप्लेन करते हैं कि उनके मुंह से स्मेल नहीं जाती, उनको चाहिए कि सुबह दोपहर शाम सिर्फ रॉ फॉर्म में अदरक चबा कर प्योर फॉर्म में इस पर कहवा या चाय पी के घर से निकलें। ना सिर्फ उस दिन सुबह से शाम तक वो तमाम वायरसेस से महफूज रहेंगे, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता 5 से 6-7 दिन में उनके मुंह से जो बू की शिकायत है वो भी दूर हो जाएगी। वो लोग जिनके पसीने में स्मेल होती है, जो बहुत ज़्यादा मॉइस्चर पसीने के साथ अपने म्यूकस ग्लैंड से इतना परेशान है कि कितने ही बनियाने, कितने ही कपड़े वो एक दिन में बदल लें, लेकिन उनका जो ऑर्डर होता है वो बहुत ज़्यादा अनप्लेजेंट होता है, चाहे वो बहनें हों, चाहे वो बेटियां हों, चाहे वो बेटे हों। दिस इज़ फॉर यू। अदरक को काटें, आजमाएं, उसको पाम्स में रखें अपनी हथेली में और रगड़ें। सुबह दोपहर शाम थोड़ा सा रगड़ें और रगड़ने के बाद इसको वेस्ट नहीं करें, इसको किसी गमले में डाल दें। सबसे बड़ी बात यह कि ह्यूमन मॉइस्चर के साथ मिलकर ये जिस गमले में आप डालेंगे ना, वो गमले का पौधा किसी किस्म का भी हो, इंशाल्लाह वो मुरझाएगा नहीं। खुसूसन
गुलाब के पौधों में अगर पिसी हुई अदरक जो इंसानी हाथ से पीस कर डाली गई हो, उसमें महक बहुत अच्छी आती है। आजमा कर देखें। आप हाथ में इसे रब करें, थोड़ी देर बाद आप रख दें और हाथ सूंघें। आजमा कर देखें, क्या इतर, क्या महक, इतनी प्लेजेंट स्मेल आपको हाथ की आएगी कि आप कहीं भी जाएंगे आपको स्मेल अदरक की कोई डिटेक्ट ही नहीं कर सकता, क्योंकि वो थोड़ी देर के अंदर आपके ह्यूमन ऑर्डर के साथ ब्लेंड इन होकर आपकी हर तरह की स्मेल को न्यूट्रलाइज कर देगा। अदरक नहाने से पहले वो जगह जहां बहुत ज्यादा आर्मपिट या जो म्यूकस ग्लैंड्स आपके मॉइस्चर क्रिएट करते हैं, जो आपका पसीना क्रिएट करते हैं, आपने वहां अदरक मलनी है। अदरक मलने के बाद आप अच्छा मॉइस्चराइजर वाला बॉडी शावर, या अगर आप साबुन इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस्तेमाल करने के बाद सरसों का तेल वहां मसाज करके वॉशरूम से बाहर आएं। चंद 2 से 3 दिन के इस्तेमाल के बाद ही आपके ऑर्डर की शिकायत, आपके पसीने की बू की शिकायत से आपको निजात मिल जाएगी। अदरक को इस्तेमाल करने के और तरीके बहुत वास्ट हैं, इतने ज़्यादा इसके फ़वायद हैं कि इसको एक नशिस्त में शायद बयान भी नहीं किया जा सकता। अदरक को अगर आप शहद के अंदर डुबो दें, और उसका प्रोपोर्शन ये है कि 1 पाव शहद में आपने आधा पाव का भी आधा पाव अदरक को आपने ग्राइंड करके मैश करके शहद में डुबोकर उस पर सफ़ेद कपड़ा बांधकर रख दें, सिर्फ 7 डेज के लिए। दुरूद शरीफ, सूरह फातिहा, सूरह कौसर पढ़कर आपके घर में कोई बुखार का मरीज है, आपके घर में कोई इन्फ्लुएंजा है, किसी को छींके हैं, किसी का गला ख़राब है, खुसूसन वो लोग जो गाना गाते हैं, जो सोज़ ख्वानी करते हैं, जो मनक़बत सराई करते हैं, जो नात ख्वानी हमद सरा हैं, वो नात करत से पहले अगर इसे सिर्फ चाट कर इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला उनके गले को कभी ज़िंदगी भर कभी कोई तकलीफ नहीं होगी और कमी नहीं आएगी। फिर ये कि जो सुबह बच्चे स्कूल ये चाट कर जाते हैं, दिन भर के वो इन्फ्लुएंजा से इम्यूनाइज हो जाते हैं, महफूज हो जाते हैं। वो छोटे मासूम न्यू बॉर्न्स जो बच्चे हैं जिनको खांसी होती है, अगर शहद असली है और आपने जिंजर का ये पेस्ट 7 डेज का बनाकर एक्सट्रैक्शन में रखा हुआ है, यकीन जाने आप न्यू बॉर्न्स को दें, ना सिर्फ वो सुकून से सोएंगे बल्कि आप उनको एंटीबायोटिक्स देने से भी बचा लेंगे। अदरक का 2 से 3 इंच का टुकड़ा, लेकिन शर्त यह है कि उसका छिलका उतार लें, और ये एक दिन 24 आवर्स में ये बेकार हो जाएगा। बहुत शदीद लू में वो लोग जो सनलाइट में काम करते हैं, वो लोग जो क्रिकेट खेलते हैं, वो लोग जो फुटबॉल हॉकी खेलते हैं, या ओपन एरिया में काम, या कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं, या मोटरसाइकिल पर जाते हैं, और जो ऐसे इलाकों में रहते हैं जहाँ का एटमॉस्फेयर या क्लाइमेटिक कंडीशंस बहुत सनी हैं, उनको चाहिए कि ये 1 इंच की अदरक का छिलका पील करके, बेहतरीन तरीका यह है कि अपनी पॉकेट में रखें, जेब में रखें, या फिर अपनी बॉडी के साथ अटैच रखें, फ्रंट पॉकेट में, लेफ्ट पॉकेट में रखें, या फिर वो अगर कोई जगह भी उनके पास नहीं है, सफ़र कर रहे हैं, ट्रैवल कर लें, तो ये छोटा सा अदरक का दाना अपने पाम में, मुट्ठी में संभालें। सफ़र के दौरान में राइट या लेफ्ट हाथ में इसको रखें, सफ़र तय हो इसे जला दें और कुछ भी हस्बे तौफीक सदका दे दें। आप उस दिन लू से महफूज रहेंगे। अस्तगफिरुल्लाह शल्लाह। जिनके घर में बीमार हैं, हमारे यहाँ बुजुर्गों में वो मरीज जो ज़्यादा बीमार हो जाते थे या तवील दिनों तक बीमार रहते थे, उनके राइट हैंड को और लेफ्ट हैंड को अदरक रॉस से स्पॉन्ज किया जाता था, यानी घिसा जाता था उनकी हथेलियों को, पहले राइट फिर लेफ्ट हथेली, उसके बाद सीधा पैर और बायां पैर का तलवा, और उसके बाद उस अदरक को जला दें। दुरूद शरीफ, सूरह फातिहा, सूरह कौसर सिर्फ आप उसे रगड़ते वक्त दिल में पढ़ेंगे। पढ़ने के बाद, क्योंकि बगैर अल्लाह का कलाम पढ़े मैं बिलीव ना करता हूँ, ना कर सकता हूँ, ना किसी को सजेस्ट करता हूँ कि शिफा होती है, क्योंकि हम अल्लाह से ही शिफा मांगते हैं उनके प्यारे नबी की औलाद का वास्ता देके। तो आई एम सॉरी, मैं कोई काम भी उसका कलाम पढ़े बगैर ना सजेस्ट कर सकता हूँ, ना करता हूँ। आपने उस अदरक को जला देना है। मरीज किसी स्टेज पे भी हो, उसकी कमर से नजर और नजर बट टूटना शुरू हो जाती है,
वो लोग जो कैंसर के मरीज़ हैं, वो लोग जो शदीद इमराज हाद इमराज में हैं, उनको तो मैं दिन में 3 टाइम सजेस्ट करता हूँ कि नज़र बद बहुत जल्दी टूटती है। लड़की हो, सुहागन हो, दुल्हन हो, दूल्हा हो, इन लोगों को बहुत जल्दी नज़र होती है। इनको हाँ, हमारे यहाँ बुज़ुर्गों में जब भी वो घर बेटी मिलने आती थी, उसका हाथ हथेली अदरक से मस करके, मसाज करके इस अदरक को जला दिया करते थे। इस तरह उसकी नज़र बहुत जल्दी टूट जाती थी। बच्चों को अंदाज़ा ही नहीं होता उनको छींकें क्यों आ रही हैं, वो बीमार क्यों है जा रहे हैं, उनको नज़र, ये बहुत सस्ता, कन्वीनियंट, आसान और इतना एग्जैक्ट हर्बल अप्रोच वाला अमल है जो आपको अपने बच्चों को सिखा देना चाहिए। ये जनरेशन टू जनरेशन रेप्लिकेट होना चाहिए। ये इनहेरिट करें इन चीज़ों को। ये जितना बुजुर्गों से अटैच रहेंगे, शिफा के नज़दीक रहेंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन। अल्लाह हाफिज़ या गाज़ी।